अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल मुबारक ऑटो सर्विस में। आज मैं पल्सर 125 का टाइमिंग चेन चेंज करने वाले हैं। किस तरह टाइमिंग चेन आवाज़ कर रहा है आप देख सकते हैं। आप सुन सकते हैं आवाज़, किस तरह आवाज़ है। चलिए फटाफट ओपन करके उसके बाद देखते हैं इसमें क्या। तो फाइनली दोस्तों देखिए, मैंने गाड़ी पूरी खोल चुकी है। अब इसके हम देखिए, ये हुआ मोबिल पंप, ये इसका है फेवरेट पिनियर, बैलेंसर पिनियर जिसे कहते हैं। यह है बैलेंसर पिनियर। देखिए इसका ये रहा टाइमिंग चेन, जो कि पूरा कट चुका है, यानी ख़राब हो चुका है। ये शायद आपको दिख रहा होगा। देख सकते हैं किस तरह टाइमिंग चेन एकदम कट गया है। ये टेंशनर है। तो फाइनली दोस्तों मैं मिर्चावारी से सामान लेके आ गया। जब देख सकते हैं ये हो गया टेंशनर, देख सकते हैं 207 रुपये। उसके बाद ये रहा टाइमिंग चेन। चलिए मैं जल्दी से इसको मैं इंस्टॉल करता हूँ, उसके बाद आपको इसका साउंड सुनाते हैं।